आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। The question is, some allergens trigger sneezing and wheezing in human beings. What causes this type of response in the body? So allergens, basically these are the foreign substances, or we can say as foreign particles, which enter inside our body, and most of the time and most of the cases में इनको इग्नोर कर दिया जाता है या फिर जिनका रिएक्शन होगा that is minor, but sometimes in some individuals these produce a hypersensitive result or a hypersensitive reaction. ड्यूरिंग दैट पर्टिकुलर हाइपरसेंसिटिव रिएक्शन होता है क्या कि इन एलर्जेंस की प्रेजेंस में इनको एज फॉरेन पार्टिकल डिटेक्ट करके जो बी सेल्स होते हैं दे प्रोड्यूस एंटीबॉडीज, एंड स्पेसिफिकली एलर्जिक रिएक्शन में जो इम्यूनोग्लोबिन्स या फिर एंटीबॉडीज एसोसिएटेड होती हैं दीज आर IgE टाइप। ये IgE एंटीबॉडी देन दीज बाइंड आइदर टू मास्ट सेल, क्योंकि मास्ट सेल पर इनके लिए रिसेप्टर्स होते हैं, प्लस एक टाइप के बी वाइट ब्लड सेल्स दीज आर बेसोफिल्स, इनमें भी रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं फॉर द IgE। ये बाइंड करते हैं एंड दे फॉर्म अ कॉम्प्लेक्स विच इज मास्ट सेल और IgE कॉम्प्लेक्स, एंड फिर एलर्जेंस बेसिकली बाइंड करेगा उसी कॉम्प्लेक्स के साथ। नाउ एज सून एज दिस एलर्जन इट बाइंड्स टू द कॉम्प्लेक्स जो मास्ट सेल्स थे, these cells they burst, and during bursting they release another chemical which is known as histamine. ये हिस्टामिन ही वो केमिकल होता है विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द एलर्जिक रिएक्शंस सच एज स्नीजिंग, वेजिंग एंड इवन समटाइम्स बॉडी टेम्परेचर राइजेस। तो इसके लिए जो हम मेडिकेशन भी यूज करेंगे दो दैट मेडिकेशन विल कंटेन कंपाउंड्स विच विल शो एंटागोनिस्टिक रिस्पॉन्स टू दिस पर्टिकुलर हिस्टामिन। सो to treat that particular allergic reaction we use antihistamines. क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।